कट्ठे गड्डी अपनी है भाई। चलो दस है। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। व्यूअर्स, आपने ट्रैक्टर का साउंड चेक कर लिया होगा, आवाज़ आपने सुन ली ट्रैक्टर की। ये जो ट्रैक्टर जिसका रिव्यू करा रहा हूँ, ये 2021 मॉडल ट्रैक्टर है फिएट 480। ये आपके सामने है। इसकी कंडीशन आप देख लें, इसको छत लगा हुआ है। ये इसका शो पेटी का कलर वगैरह दिखाता हूँ, ये सामने से देखें। न्यू बैटरी है, सेल्फ स्टार्ट है। मुकम्मल इसकी डिटेल आज की वीडियो में आपको मिल जाएगी। और एक मज़े की बात है इस ट्रैक्टर में, और इसकी मुनासिब सी कीमत है, वो आगे चल के बताता हूँ। तो व्यूअर्स, वीडियो में मालिक का नंबर मिल जाएगा। एक बात हाँ आपने याद रखनी है कि आपने अगर ख़रीदना हुआ, ज़ाहिर बात है आप ख़रीदेंगे, मुनासिब सी कीमत है, तो आपने मालिक के नंबर पे कॉल करनी है और अपनी ज़िम्मेदारी पे डील करनी है। हमारे डील से कोई ताल्लुक़ नहीं। ये आप ट्रैक्टर देख रहे हैं, जैसे कि लग रहा है कि बिल्कुल अब न्यू 0 मीटर एजेंसी से निकल के आ रहा है, लेकिन है ये मॉडल 2021। ये इसके इंजन की कंडीशन वगैरह चेक कर लें, ये आप देख रहे होंगे। तो आप ट्रैक्टर भी देखते जाएं। चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर दें, और यार दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर किया करें वीडियो को लाइक किया करें। ये देख रहे हैं आप 21 मॉडल ट्रैक्टर है, इसका मैं ये रिव्यू करा रहा हूँ। इस साइड से इंजन वगैरह का आपको रिव्यू करा दिया। ये इसका गियर बक्सा चेक कर लें, ऊपर सीट चेक कर लें। ये डेकोरेशन वाला सामान लगा हुआ, ये आप देख लें कितना थोड़ा सा चला हुआ। आपने ख़ुद मीटर देख लिया, मुझे बताने की कोई ज़रूरत ही नहीं है। ये आप देख रहे हैं, इसके टायरों की कंडीशन देख लें। टायर ये आपको बता रहे हैं कि बहुत ही कम चला हुआ है। इसके रिम देख लें। ये ऐसी चीज़ें बार बार नहीं मिलती। ऊपर छत देख लें, छत भी आपको साथ उसी डिमांड जो है उसी में मिलेगा, कोई छत के लिए अलग नई डिमांड वगैरह नहीं। तो ये आपने इस साइड से ट्रैक्टर चेक कर लिया 2021 मॉडल। दूसरी साइड भी दिखाता हूँ। मुकम्मल ट्रैक्टर देख के जाइएगा, ख़रीदना ना ख़रीदना वो बात की बात है। आप देखिए तो सही ना, 2021 मॉडल के अतबार से बहुत ही साफ़ सुथरा ट्रैक्टर है। अब चलते हैं इसकी दूसरी साइड से, वहाँ से उससे भी आपका रिव्यू करा देता हूँ, और उसके बाद आपको बताऊँगा कि ये कहाँ पे मौजूद है और कितनी इसकी मुनासिब सी कीमत है। तो ये देखें, इस साइड से इसका इंजन वाला हिस्सा देख लें, वैसे ये चेक कर लें, ये आप चेक कर लें। ये देख लें, इसके इधर वाला टायर भी आपको दिखाता हूँ। मुकम्मल इत्मीनान के साथ इसका रिव्यू आपको मैं कराऊँगा। ये देख लें इसका टायर, ये देखें इसका रिम, ये देख लें आपके सामने है। सारी कंडीशन वगैरह हर चीज़ दिखा दी। तो आइए आप डिटेल बताता हूँ। ज़िला मुल्तान के अंदर ये ट्रैक्टर मौजूद है। मज़ीद तफसील के लिए मालिक का नंबर दे रहा हूँ, उस पर कॉल करना है। और जो मौके की डिमांड है 16 लाख रुपए है, लेकिन अगर आप हमारे चैनल का वास्ता दे के कहेंगे या हवाला दे के, आपके साथ बहुत ज़्यादा कमी हो जाएगी।